अस्सलाम वालेकुम भाइयों, क्या हाल है? आप ठीक हैं? उम्मीद से हैं। आज हम आपको मुर्गे की सफ़ेदी दूर करने का तरीका बताएंगे। इसमें आपने सबसे पहले पानी लेना है, उसमें नमक या फटकड़ी डाल के उसको थोड़ा सा हिला के फिर मुर्गे की सफाई करनी है कपड़े से। जब सफाई हो जाए तो उसके बाद फिर आपने किसी भी मेडिकल स्टोर में जाना है और उससे आपने एक ट्यूब ख़रीदनी है। बहुत अच्छी ट्यूब है, ब्लू कलर की ट्यूब होगी, वो आपने लेनी है। और फिर उससे आपने पहले कपड़े को सही मतलब भिगो के ना उससे आपने मुर्गे की मुंह को साफ़ कर लेना है सही तरीके से, और वो करना है, सही साफ़ करना है ताकि खून शून ना रहे उस पर। फिर उसके बाद आपने मेडिकल स्टोर से ये क्लूबी डरम वो है क्रीम है, ये ब्लू कलर की, ये आपने ख़रीदनी है। जब ये आप ख़रीद लें तो इसको आपने मुर्गे की ये जहाँ पर सफ़ेदी हो उधर लगाना है ना, लगा के ये ट्यूब है इसकी क्लूबी डरम, ये आपने लगाना है मुर्गे के चेहरे पे, और आँख आपने बचानी है। और ये इतनी महंगी भी नहीं है, आराम से मिल जाती है, सस्ती ट्यूब है ये। फिर उसके बाद आपने इसको मुर्गे के चेहरे पे लगाना है और इसको हल्का हल्का छोड़ देना है चेहरे पे, बिल्कुल मलना नहीं है उसको। फिर उसके बाद इसको आपने दोनों साइड मार लें, जिधर भी आपको लगे कि ये ख़राब है मुर्गा, मतलब वो है सफ़ेदी हुई है, उधर आपने चेहरे पे लगा लेना है। फिर और बिल्कुल ट्यूब को छोड़ना है, हल्का हल्का से ट्यूब को छोड़ देना है। फिर उसके बाद बस मुर्गे को छोड़ दें खुला, और ये फिर आपने 2 दिन बाद दोबारा से लगाना है इसी तरीके से।